चूहों ने इस गांव में कहर मचा के रखा था। तभी गांव वाले गांव की सभी सड़कों में आटे को डालकर एक लकीर बना देते हैं। आटे की लकीर को गांव के बीचों बीच लाकर मिला देते हैं। गांव के सारे चूहे आटे को खाते खाते गांव के बीचों बीच आ जाते हैं। तभी गांव वाले बहुत सारी लकड़ी को जलाकर दुआ कर देते हैं और धुएं में चूहे मारने वाला पाउडर भी छोड़ देते हैं। सारे गांव में फैलने लगता है। गांव वाले भी अपने चेहरे को ढककर तैयार थे। धुआं जैसे जैसे बिल में जाता है, चूहे अपना दम तोड़ने लगते हैं। तभी एक व्यक्ति सीटी बाजा के चूहे को बुला रहे थे, पर सारे चूहे तो अपने बिल में भागने लगे थे। यह देखकर गांव वाले फिर से डरने लग जाते हैं।